अस्सलाम वालेकुम डियर, आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन कढ़ाई। चिकन कढ़ाई रेसिपी में आज हम 12 मसाले शामिल करेंगे। ये रेसिपी बहुत ही आसान और बहुत मज़ेदार है। चिकन कढ़ाई में ये मसाले शामिल करेंगे: हरी मिर्च का पेस्ट 1 टेबलस्पून, दही 1 पाव, लाल मिर्च 1 टेबलस्पून, हल्दी हाफ टेबल स्पून, गरम मसाला 1 टेबलस्पून, जीरा पाउडर 1 टेबलस्पून, जीरा 1 टीस्पून, नमक हाफ टेबल स्पून, लेमन जूस 2 टेबल स्पून, अदरक 1 टेबल स्पून, लहसुन 1 टेबल स्पून, खुश्क धनिया 1 टेबल स्पून। 1 किलो चिकन। अब चिकन में तमाम अज्जा शामिल कर लेंगे। अब इसमें दही डाल देंगे, लेमन जूस डाल देंगे, लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, अदरक का पेस्ट डाल देंगे, जीरा डाल देंगे, हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे, जीरा पाउडर डाल देंगे, गरम मसाला डाल देंगे, खुश्क धनिया डाल देंगे, लाल मिर्च डाल देंगे, नमक डाल देंगे, हल्दी डाल देंगे। अब इसे हाथ की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मसाले अब अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। अब इसे 40 मिनट के लिए रख देंगे। कढ़ाई गोश्त बना रहे हैं तो अब हम कढ़ाई लेंगे। घी 1 पाव, अब घी को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। अब घी गर्म हो चुका है। अब चिकन को फ्राई कर लेंगे। चिकन डालने के 1 मिनट बाद इसकी साइड चेंज करेंगे। इसे 10 मिनट तक फ्राई करते रहेंगे। फ्राई करने के बाद इसमें बारीक कटे हुए प्याज शामिल करेंगे। 3 लार्ज साइज के प्याज, 2 लार्ज साइज के टमाटर, हल्दी हाफ टी स्पून, लाल मिर्च पाउडर 1 टीस्पून, इसको तब तक पकाएंगे जब तक प्याज और टमाटर का पानी पूरी तरह से खुश्क ना हो जाए। घी पूरी तरह से निकल आया है। चिकन वाला मसाला जो चिकन से बच गया था अब हम इसमें हाफ करके शामिल करेंगे। अब इसे अच्छी तरह से पकाएंगे। जब ये अच्छी तरह से पक जाएगा फिर बचा हुआ मसाला इसमें शामिल कर लेंगे। प्याज और टमाटर अच्छी तरह से गल चुके हैं।
चिकन अच्छी तरह से गल चुका है। जी व्यूअर्स, अब हमारी चिकन कढ़ाई तैयार हो चुकी है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करना, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।